हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल में। आई होप आप अपने अपने घर पे सब हेल्दी होंगे, फिट होंगे, बचे हुए होंगे। सब विंटर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो मैं आज, जैसे कि हमारे इस टॉपिक से, हमारे थंबनेल से आप सबको पता ही है कि हम आज किस टॉपिक पे जो है डिस्कस करने जा रहे हैं। वैसे तो ऑलरेडी जो है जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको बता रही हूँ वो मैं बता देती हूँ कि मैं जो है आपको अमृत शक्ति के बारे में यहाँ पे बताऊंगी कि इसको आपने कैसे और कब यूज करना है। वैसे तो अमृत शक्ति के ऊपर ऑलरेडी जो है मेरी वीडियो पहले से बनी हुई है, उसमें मैंने सारे इसके इंग्रेडिएंट्स, इसके यूजेस, बेनिफिट सब मैंने डिटेल में उसमें शेयर किया हुआ है वीडियो में। फिर भी जो है मैं इसका जो लिंक है इस वीडियो का, अमृत शक्ति का, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं इसको क्लिक करके। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम चलते हैं हमारे इसके और यूजेस के ऊपर, क्योंकि अब जैसे विंटर है, वैसे तो ये प्रोडक्ट हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को लेके है, जैसे टमी से रिलेटेड जो भी आपको प्रॉब्लम है उन सब के लिए ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, मैजिकल प्रोडक्ट है। लेकिन इन दिनों में जैसे अब ठंड है तो कोल्ड, फीवर, कफ होना जो है आम सी बात है। और मैं अपना कह सकते हैं आप, मैं अपना यहाँ पे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। अमूमन मैं थोड़ा सा एक सेकेंड आपका लेते हुए यहाँ पे शेयर करना चाहूंगी, बताना चाहूंगी कि हम जिस पहले डॉक्टर के पास जाते थे तो वो हमें जो है ना, होम्योपैथिक डॉक्टर की बात कर रही हूँ मैं, तो वो हमें जो है अजवाइन की स्टीम लेने के लिए कहते थे। तो हम घर में सब, मेरे हस्बैंड, बच्चे, मैं, हम जैसे ही हमें कोल्ड होता, ये सब कफ होता, तो हम अजवाइन की स्टीम लेते, हमें रिलीफ भी मिलता उससे। मतलब टाइम लग जाता थोड़ा सा, क्योंकि सिर्फ हम अजवाइन ही डालते थे उसमें, क्योंकि अजवाइन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो एकदम से ना बैठे बैठे मेरे माइंड में आया कि हमारी अमृत शक्ति में भी तो ये सब इंग्रेडिएंट्स हैं, इसमें लौंग है, पुदीना है, कपूर है, अजवाइन है, ये सब है, और सब जो है बहुत अच्छे हैं। मतलब एकदम से ये जो भी इसमें प्रोडक्ट डाले हुए हैं तो बहुत अच्छे हैं और हमारे किचन में भी अवेल रहते हैं। तो मैंने एकदम ना इसको प्रैक्टिकली यूज किया तो मुझे जो है काफी रिलीफ मिला। तो आई थिंक अब वैसे भी ये प्रोडक्ट सबके घर होना चाहिए, मेरे घर तो है ही, आपके पास भी हो सकता है अगर आप इसको यूज करेंगे। तो चलते हैं हम इसकी यूजेस के ऊपर कि आपने इसको कोल्ड कफ में कैसे, फीवर में आपने इसको यूज कैसे करना है, वो मैं आपको इसका यूजेस बताती हूँ कि आपने इसको कैसे यूज करना है, मैंने इसको कैसे यूज किया। तो क्या करना है, ये मेरे पास अमृत शक्ति है, तो जैसे ये आपने इस टाइप से इसका कैप्सूल होता है, तो इसको आपने जो है पंचर करना है। विद सेफ्टी पिन से भी आप कर सकते हैं इसको आप पंचर, अदरवाइज आप कैंची से भी इसको कट कर सकते हैं। कट करने के बाद आपने हैंकी लेना है, जैसे कि आपका रनिंग नोज हो रहा है या फिर आपका नोज ब्लॉक हुआ है, तो आपने क्या करना है, ये कैप्सूल को पंचर करके, अभी फिलहाल मैं आपको जो है इसकी यूजेस बता रही हूँ, मैं जो मेरे किसी काम का नहीं हूँ, क्योंकि अब मैं फिट हूँ, जब मुझे था तो मैंने ये सब किया। तो इसको आपने क्या करना है, आपने एज इट करना है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। आपने इसको ऐसे स्प्रे कर लेना है पूरे इसके ऑयल को, और फिर क्या करना है, आपने इसको ऐसे स्मेल करना है। ऐसे स्मेल करने से जो आपका ब्लॉक नोज है या रनिंग नोज है वो जो है खुल जाएगा एकदम से, तो काफी रिलीफ मिलेगी। टचवुड मैं कह रही हूँ, मुझे बहुत ज्यादा रिलीफ मिली। सेकंड इसका यूज मैं कैसे बताऊंगी आपको, आपने जो है वार्म पानी लेना है, गर्म पानी लो आप। ऐसा नहीं है कि गैस पे पानी खड़ा है और आप वो जो है ये कैप्सूल उसमें डाल दो, ऐसा नहीं है। गैस से पानी आप उतार लो, स्टीम बना लो पानी की, या फिर आप स्टीमर भी यूज कर सकते हो। उसमें आपने ये कैप्सूल उसके अंदर डाल देना है गर्म पानी में, फिर विद द हेल्प ऑफ टॉवल या फिर स्टीमर से आपने उसको स्टीम करना है। आपके अंदर तक ना सारी जो नसें हैं, जकड़ी पड़ी हैं, वो खुल जाएंगी एकदम से। फिर कंडीशन ये है कि आपने
स्टीम लेने के बाद बाहर नहीं जाना, जहाँ पे आपने स्टीम लिया आप वहीं पे कोई गर्म कपड़ा या ब्लैंकेट लेके आप सो जाओ। दिन में आप ऐसे 2 बार करो, आपका जो ब्लॉक नोज है वो खुल जाएगा। तीसरा यूज मैं आपको इसका बताऊंगी, ये मैं सच में आपको कह रही हूँ कि ये मेरे प्रैक्टिकल जो है एक्सपीरियंस है, शेयर कर रही हूँ मैं। तीसरा, आप जैसे कई बार क्या होता है कि अब कोल्ड हो रहा है हमें, तो हमें ना कुछ सिम्टम्स तो हमारी बॉडी दे ही देती है जब हमें कोल्ड होने वाला होता है। क्या कैसे होता है कि हमारे गले में ना कुछ चुभने लग जाता है, खराश होने लग जाती है, या दर्द होने लग जाता है, सिर में पेन होने लग जाता है। ऐसे ना हमें सिम्टम्स जो है वो पता लग जाते हैं। अगर मतलब चलो कईयों को नहीं भी पता लगता, अगर हो गया है कोल्ड, तो आपने क्या करना है, आपने ना इस टाइप से कोई भी ग्लास, यहाँ पे मेरे पास कांच का है, आप स्टील का भी ले सकते हैं। आपने हाफ गिलास जो है पानी का लेना है, इसमें गुनगुना पानी लो आप। उसमें आपने क्या करना है, मतलब ये जो है शहद है हमारे पास मोदी केयर का, तो आपने 1 चम्मच शहद का, जिन्हें सूट नहीं करता वो स्किप भी कर सकते हैं, या फिर जो डायबिटिक पेशेंट है वो इसे यूज ना करें। फिर आपने क्या करना है, अमृत शक्ति का, अब आप कहेंगे कि कैप्सूल पंचर करके इसमें डाल दो, नहीं, आपने पूरा कैप्सूल जो है इसका बीच में नहीं डालना। आपने ओनली 2 to 3 ड्रॉप्स ही इसकी पानी में डिजोल्व करके उसको आपने पी जाना है। आपको उससे भी काफी रिलीफ होगा, और बाकी जो ऑयल बचेगा, ऐसे नहीं है कि अब ये वेस्ट हो गया, तो जहां जहां पे आपको दर्द है गले में, कानों के ये वाली जगह पे, यहाँ पे, या हेडेक भी बहुत रहता है हमारा कोल्ड में, मेरा तो बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है, इन्हीं दिनों की बात कर रही हूँ मैं, तो ये सब रहता है। तो आप इसको जो है ना, बाकी बचे ऑयल को वहां पे जहां जहां पे आपको इचिंग है, चॉकिंग हो रही है, एक है, तो आप उसको वहां पे लगा लीजिए, और ये आप कंटिन्यू मतलब पीजिए जितने दिन आपको लगता है अभी, तब तक ठीक नहीं होता। फीवर में भी आपको ये काफी रिलीफ देगा, जैसे कि आप पैरासीटामोल लेके और जो है स्टीम ले लीजिए, और हैंकी पे लगाइए इसको, और ये पानी पीजिए, तो ये आपको काफी रिलीफ देगा। वैसे भी अब विंटर में देखिए क्या होता है कि हमारा जो खाना पीना होता है ना, थोड़ा हैवी होता है। हम टहलना तो होता नहीं है ठंड में, हमने खा के वहीं बस बैठे रहना होता है, और ठंड में हम कहीं निकलते हैं नहीं, तो बहुत हैवी हैवी घी वगैरह हम खाते हैं, तो वो डाइजेस्ट करना उसको थोड़ा मुश्किल रहता है हमें, तो भी हमें इसकी जरूरत है अमृत शक्ति। ये हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ना फिट करती है बिल्कुल। तो हर घर में ये प्रोडक्ट जो होना चाहिए, मैजिकल प्रोडक्ट है ये। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है ना, तो प्लीज मेरी वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी टीम में, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तो टेक केयर, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, थैंक यू।